जी हाँ, बस एक ग्लास रोज़ाना 14 से 15 दिन तक अगर आप इसको लेंगे तो फ़र्क आपको बहुत ही जल्दी नज़र आने लगेगा। बॉडी में एनर्जी भी आएगी, ताकत भी आएगी, जोड़ों के दर्द में भी आराम आपको मिलेगा और जो नसें आपकी ब्लॉक हो रही हैं वो भी धीरे धीरे खुलने लगेंगी। फिर उसका 3 बहुत ही सिंपल सी चीज़ों से बनता है। पहले आप एक स्टील का बर्तन लेकर उसमें 1 ग्लास पानी डालकर गैस के ऊपर उबलने के लिए रख दीजिए। अब जब ये उबलने लगे तो इसमें आप सबसे पहले दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा डालिए, फिर एक बड़ी इलायची जिसे हम काली इलायची भी कहते हैं बहुत से लोग, वो डालिए और फाइनली 2 लौंग लेकर इन्हें कूट कर भी आप इसमें पानी में डाल दीजिए। अब इन तीनों चीज़ों को इस पानी में आप 2 से 3 मिनट तक उबलने दीजिए ताकि इनका जो रस है वो अच्छे से पानी के अंदर आ जाए और फिर गैस को बंद करके पानी को नॉर्मल टेम्परेचर तक ठंडा होने दीजिए। अगर आपको थोड़ा सा मीठा पसंद है तो आप चाहें तो ठंडा होने के बाद इसमें एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का भी डाल सकते हैं या फिर थोड़ा सा शहद भी डाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको डायबिटीज़ है तो गुड़ को या फिर शहद को आप अवॉइड कीजिए। तो ये जो अच्छा वक्त होता है नुस्खे को वो होता है रात को डिनर के लगभग आधा घंटे के बाद।